हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास लोबी का एक एचपी का ये स्टार्टर पैनल है। तो इसका प्रॉब्लम ये है कि जब हम ग्रीन स्विच दबाते हैं तो ये कड़कड़ की तरह आवाज़ करता है। ये मोटर स्टार्ट नहीं कर पाता है, मोटर स्टार्ट नहीं होता है। इसमें वोल्टेज भी आता है, सब चीज़ आता है, सब चीज़ सही है, वोल्टेज भी सही है। हमारा 200 पे 250 वोल्टेज रहता है, फिर भी जब इसको दबाते हैं तो ये खड़खड़ की तरह आवाज़ करता है, मोटर स्टार्ट नहीं होता है। तो आज हम जानेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है। इसका प्रॉब्लम सबसे पहले हम इसको खोल लेंगे। तो देखिए मैंने खोल लिया और इसका प्रॉब्लम ये है कि ये जो कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर में जो ये पिन होता है जो कि आपस में दो पोल चिपकाता है, कम वोल्टेज होने के कारण जो चिपक नहीं पाता है सही से, तो इसीलिए इसमें कार्बन जम जाता है। कार्बन जमने की वजह से ये ठीक से चिपक नहीं पाता है, जो कि खड़खड़ की तरह आवाज़ करता है। तो चलिए सबसे पहले आपको इसमें लाइट देके दिखाते हैं कि कैसा आवाज़ कर रहा है। तो चलिए लाइट देते हैं। ये मैंने एक वायर ले लिया और बोर्ड में लगा दिया। तो फेस न्यूट्रल जहाँ पे लगता है हमने वहाँ पे लगा दिया। तो देखिए हम इसमें लाइट देंगे। देखिए हमारा वोल्टेज भी सही है। देखिए चिपक नहीं रहा, कड़कड़ की तरह आवाज़ कर रहा है। देखिए खड़खड़ की तरह आवाज़ करता है। तो आज हम इसका कॉन्टेक्टर सफाई करेंगे। तो चलिए इसका कॉन्टेक्टर खोल लेते हैं। सबसे पहले ये जो वायर है, जितना वायर है कॉन्टेक्टर में लगा हुआ, सब वायर को आपको ध्यानपूर्वक खोल लेना है कि कौन सा वायर किस में लगा है। आपको ये ध्यान रखना है। फिर हम बाद में बता भी देंगे कि कौन सा वायर कहाँ लगता है, लेकिन आपको ये ध्यान में रखने के लिए हमेशा वायर देख लेना है, नहीं तो आप भूल जाएंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। इसीलिए आपको ध्यान में रखना है। ये हमारा दोनों वायर है कॉइल का, यानी जो इसका मैग्नेटिक कॉइल होता है, मैग्नेट कॉइल, वो ये दोनों वायर कॉइल का है। और यहाँ पे आपको 4 वायर दिख रहा होगा, 2 इस साइड में और 2 इस साइड में, यानी 2 लेफ़्ट साइड में और 2 राइट साइड में। तो हम इन सब वायर को खोल लेंगे। तो चलिए खोल लेते हैं इसको। ये देखिए हमने सब वायर खोल लिया। अब पैनल के पीछे साइड में देखिए कॉन्टेक्टर को, ताकि कॉन्टेक्टर हिले नहीं, इसीलिए ये 2 नट टाइट किया जाता है। तो हम इन दोनों नट को भी खोल लेंगे और कॉन्टेक्टर को बाहर निकाल लेंगे। देखिए हमने खोल लिया। देखिए हमने पूरा कॉन्टेक्टर खोल के बाहर निकाल लिया। अब पैनल को साइड कर देते हैं और आते हैं अब कॉन्टेक्टर पे। अब यहाँ पे ऊपर पे आपको 2 स्क्रू दिख रहा होगा, इस दोनों स्क्रू को खोल लेना है। देखिए मेरा खुल गया। आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे काला काला दिख रहा होगा। देखिए अभी सही से नहीं दिख रहा है, हम आपको पूरा खोल के दिखाते हैं। यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, इस स्प्रिंग को बाहर निकाल लेना है। किसी भी छोटे स्क्रू ड्राइवर या फिर आपके पास छोटा कुछ भी चीज़ है तो आप उससे इसे निकाल सकते हैं। तो ये देखिए निकल गया और हम इस तरह से झोलेंगे तो ये निकल जाएगा बाहर। आप किसी भी चीज़ का मदद ले सकते हैं, या फिर आपके पास चिमटा है तो अच्छी बात है। तो देखिए यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा काला काला, इसके ऊपर कार्बन जम गया है। ये कॉपर का रहता है, तो ये ब्राउन कलर का रहता है। कार्बन जमने की वजह से काला हो गया है। इसको साफ़ करेंगे। सबसे पहले हम सबको खोल के बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पे पीछे साइड आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है, 2 स्क्रू। तो दोनों स्क्रू को खोल के बाहर निकाल लेंगे। देखिए हमने दोनों स्क्रू को खोल लिया। और ये है मैग्नेटिक कॉइल, जैसे कि मैंने अभी बताया कि 2 लूप जो होता है वो मैग्नेट कॉइल का रहता है, वो दोनों। तो यही है मैग्नेट कॉइल, इसी को मैग्नेटिक कॉइल बोला जाता है। तो चलिए हम सबको निकाल लेते हैं। और एक भी चीज़ आपको गुम नहीं होने देना है, ध्यानपूर्वक सब चीज़ को संभाल कर रखना है, नहीं तो फिर एक भी सामान इसका गुम होगा तो फिर समस्या बढ़ जाएगी। तो इसीलिए आपको सब चीज़ संभाल कर रखना है। और इसके बीच में देखिए आपको वहाँ पे बीच में छोटा स्क्रू दिख रहा होगा, इस स्क्रू को खोल के सबको बाहर निकाल लेंगे ताकि हमें साफ़ करने में आसानी हो। तो चलिए सबको निकाल लेते हैं। देखिए मैंने सब निकाल दिया। अब हम सरेस पेपर लेंगे और सरेस पेपर के ऊपर इसे घिसेंगे तो ये साफ़ हो जाएगा। तो चलिए घिसते हैं। अगर आपके पास सरेस पेपर नहीं है तो आप ज़मीन पर भी इसे इस तरह से रगड़ सकते हैं। ज़मीन पर भी रगड़ेंगे तो ये साफ़ हो जाएगा, लेकिन सरेस पेपर पे रगड़ेंगे तो अच्छी तरह से सफाई होगा, इसीलिए हम सरेस पेपर का ही यूज़ करते हैं। तो चलिए सरेस पेपर पे इसे साफ़ कर लेते हैं। जितना पत्ती है सबको साफ़ कर लेना है। तो चलिए हम सबको साफ़ कर लेते हैं। देखिए
मेरे सब पत्ते का सफाई हो गया है, देखिए सब ब्राउन ब्राउन कलर का हो गया, थोड़ा सा भी इस पर कालापन नहीं है। तो अब हम इसको सेट कर देंगे। यहाँ पे ये जो है जिस तरह से हमने खोला इसको उसी तरह से लगाकर इस पर इसको टाइट कर देंगे। तो चलिए इसको लगा देते हैं। देखिए मैंने इसको सेट कर दिया। अब इसके अंदर का जो ये पार्ट है इसको हम पेट्रोल से सफाई कर देंगे। तो ये देखिए इसके ऊपर भी आपको देखे गंदा दिख रहा होगा, इसको सफाई कर देंगे तो अच्छी तरह से चिपकेगा। तो इसको पेट्रोल से साफ़ कर देना है। पेट्रोल के तो हर किसी के पास है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो पेट्रोल से ही आप इसे सफाई कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है मेरे पास पेट्रोल, और हम इसमें इसको थोड़ा सा टूथब्रश में ले लेंगे और इसकी सफाई करेंगे। तो हाथ पे रख कर इसको रगड़ेंगे तो ये साफ़ हो जाएगा, और फिर इसको भी साफ़ कर देंगे। पेट्रोल से अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है। तो देखिए मैंने सबको साफ़ कर दिया। अब हम इसको में सेट करेंगे। तो ये जो है आगे वाला है हमारा, सबसे आगे वाला हिस्सा, यहीं पे स्प्रिंग लगता है जो कि पत्ती लगता है इसमें। तो सबसे पहले हम इसको लगा देंगे इस तरह से, और फिर इसमें स्प्रिंग फंसा देंगे। आप बाद में भी फंसा सकते हैं, हम पहले ही फंसा देते हैं। तो ये जो पत्ती है जो इसके ऊपर चिपकता है तो इसको इस तरह से घुसाएंगे, ये हो गया। और ये स्प्रिंग है, इसके बीच में स्प्रिंग फंसा देंगे हम। तो इसी तरह से हम दोनों पत्ती लगा देंगे जिस तरह से खोले थे। तो चलिए लगा देते हैं। ये देखिए हमने दोनों को सेट कर दिया। अब इसका जो मैग्नेटिक कॉइल है इसको इसमें लगा देंगे। पहले आपको ये दो छोटा छोटा पत्ती दिख रहा होगा, इसको इसमें फंसा देंगे। ये यहाँ पे लगता है, ये हमारा हो गया। अब इसको इस मैग्नेटिक कॉइल में इस तरह से लगा देंगे। आपको ध्यान रखना है इसमें उल्टा नहीं लगाना है। तो ये जो ऊपर ये जो पोल है खुट्टी, इसको ऊपर साइड रखना है। तो अब हम इसमें लगा देंगे। पहले यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, देखिए। तो चलिए हम स्प्रिंग लगा देते हैं। ये जो मैग्नेट कॉइल है अब हम इसको लगा देंगे। तो चलिए लगा देते हैं इसको। ये मेरा बैठ गया। अब ये जो ढक्कन है इसको पीछे साइड से टाइट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा सब चीज़ सेट हो गया है। तो चलिए अब हम इसे सेट कर देते हैं। देखिए मैंने कॉन्टेक्टर को इसमें पैनल में नट टाइट कर दिया है, और देखिए सब चीज़ हो गया। तो अब हम इसकी वायरिंग करेंगे। तो चलिए आपको वायरिंग करने के लिए बताते हैं कि इस तरह से इसका वायरिंग करना है। आपने जिस तरह से इसको खोला आप उस तरह से लगा सकते हैं। तो चलिए सब हम बता देते हैं। सबसे पहले हम ये दोनों वायर को जोड़ देते हैं, क्लिप वाले वायर को, जो कि हमारा मैग्नेटिक कॉइल है। मैग्नेटिक कॉइल हमारा रेड स्विच से आता है। ये हरा वाला जो है, ये हरा वाला रेड स्विच से आया है। तो हम इसको एक मैग्नेटिक कॉइल में लगा देंगे, और दूसरा मैग्नेटिक कॉइल हमारा न्यूट्रल से आता है। तो इसको हम एक साइड में लगा देंगे। अब मैग्नेटिक कॉइल वाले वायर का हमारा काम हो गया ख़त्म। अब बचा हमारा 4 वायर। तो चलिए सबसे पहले हम ये जो ब्लू वाला वायर है ये एम्पियर मीटर से आता है। तो हम इसको यहाँ जोड़ देंगे इस वाले में। तो आपको देख लेना है कि एम्पियर मीटर कहाँ है हमारा। ये वाला हमारा देखिए एम्पियर मीटर है, देखिए ये वाला। और यहाँ से देखिए हमारा ब्लू वाला वायर आया हुआ है, ये देखिए ये वाला हमारा ब्लू वायर एम्पियर मीटर से आया है। तो इसको यहाँ पे लगा देना है और इसका नट टाइट कर देना है। ये हो गया। और अब ये ब्लैक वाला जो है, ब्लैक वाला हमारा डायरेक्ट ब्लू वाले से आता है, यानी मोटर का जो ब्लू वाला वायर होता है कॉमन वायर, वहाँ से डायरेक्ट आता है। तो चलिए हम इसको इस साइड में टाइट कर देते हैं। ये मेरा हो गया, 2 वायर का काम ख़त्म। अब ये ग्रीन वाला वायर जो है, ग्रीन वाला वायर हमारा रेड वायर से आता है, यानी रनिंग से। मोटर का जो रनिंग वाला वायर होता है ये वहाँ से आता है। तो चलिए हम इसको भी टाइट कर देते हैं। और अब हमारा बचा एक वायर। एक वायर ये न्यूट्रल से आता है, जिस वाले से ये मैग्नेटिक कॉइल का आया उसी वाले से ये हमारा वाइट वाला वायर आता है। तो चलिए हम इसको भी यहाँ पे सेट कर देते हैं। तो इस तरह से हमारा हो गया कॉन्टेक्टर का कनेक्शन कंप्लीट। और अभी हम आपको लाइट देके चेक करके भी दिखाते हैं। पहले इसको टाइट कर लेते हैं अच्छी तरह से। आपको अच्छी तरह से टाइट करना है, नहीं तो बाद में स्पार्क होगा। तो चलिए अब हम इसमें लाइट देके आपको दिखाते हैं। वायर प्लग को बोर्ड में लगा दिए
और अब आपको दिखाते हैं। देखिए मेरा वोल्टेज 230 है अभी, और स्टार्ट करके दिखाते हैं। देखिए मेरा स्टार्ट ले लिया, अब खड़खड़ की तरह आवाज़ भी नहीं कर रहा है। देखिए सब चीज़ सही है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर तरह का वीडियो आप तक पहुंचता रहे सबसे पहले। तो लाइक करें, और किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।